ओके व्यूवर्स, अभी फ़िलहाल हम टायर दुकान में आया है। मेरा ये पंक्चर हो गया क्या? ये आपका ये लोकेशन बोला था कि यहाँ पे एम मार्ट इंटरप्राइज, ये देखिए मार्केट का थोड़ा सा नीचे मार्केट ही है। यहाँ में लमरो होटल और स्टोर इसी का बगल में है। ये एक एम मार्ट बोलते हैं। ये देखिए कानू एंड कासा, और यहाँ मोबाइल नंबर भी दिया गया है, आप लोग कॉल पे कर सकता है। चेक कर रहा है तो व्यूअर्स, फिलहाल बीमार को पकड़ लिया, ये सच का पंक्चर है।